हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। और आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही अच्छी रेमेडी। और छोटे छोटे बच्चों को खांसी जुकाम और सर्दी हो जाती है आजकल बहुत ज्यादा, और बड़ों को भी हो जाता है। तो मैं उसके लिए एक बहुत ही अच्छी रेमेडी बताने वाली हूँ आपको। ये है हमारे तुलसा के पत्ते, ये हमने लिया है अदरक, ये ली हमने हल्दी की गांठ, या आप पिसी हुई हल्दी भी ले सकते हैं अगर आपके पास घर की पिसी हुई हल्दी है, क्योंकि बाजार की हल्दी में तो देखिए मिलावट आती है। तो मैंने यहाँ पे गांठ ली है। आप घर की पिसी हुई हल्दी या फिर जो आपके पास अवेलेबल है वो ले सकते हैं। ये है थोड़ा सा नमक और ये है शहद। अब मैं इनसे बनाने जा रही हूँ ऐसी रेमेडी जो बहुत ही अच्छी है। अगर आप बच्चों को देंगे तो वो आपके बच्चों के लिए बहुत ही ज्यादा लाभकारी होगी। और बाजार की दवाई वैसे एलोपैथिक ना खिला के आप ये घर की बनी हुई दवाई देंगे तो बहुत ज्यादा जल्दी आराम होगा। तो चलते हैं बनाते हैं इसको। तो फ्रेंड्स, ये ले लिया है हमने 1 कप पानी। बस हमें ये ध्यान रखना है कि जितना भी हम कप मेजरमेंट करके ले रहे हैं, जो भी कप हम नाप के ले रहे हैं, उसका आधा, जब तक उसका आधा रह जाए ये पानी तब तक आपको पकाना है। तो मैं यहाँ पे 2 कप ले रही हूँ, तो क्योंकि मुझे ज्यादा मात्रा में बनानी है तो मैंने 1 कप और डाल दिया है। अब मैं ज्यादा मात्रा में इसे बनाने जा रही हूँ। आप थोड़ी भी बना सकते हैं, 1 कप का बना सकते हैं आप, उसमें आधा कप रह जाएगा तो आप उसको बंद कर दीजिएगा। मैं अब शुरू कर रही हूँ। जितने पानी गर्म होता है तो हम इतने तुलसा के पत्तों को अपने वॉश कर लेते हैं। अदरक को काट के छील के उसको कूट लेते हैं थोड़ा, और हल्दी को भी हम बारीक कूट लेते हैं। तभी हम इन सामानों को अपने उस पानी में डालेंगे। फ्रेंड्स, हमने तुलसा के पत्ते धो लिए, अदरक कूट लिया है और अपनी हल्दी को भी पीस लिया है। पानी बॉईल होने की तैयारी में है, बॉईल होने वाला है। तो हम डाल देते हैं इसमें अदरक। सबसे पहले हम डालेंगे तुलसा के पत्ते, उसके बाद हम डालेंगे अदरक, और इन दोनों चीजों को अभी हम उबलने देते हैं। थोड़ा उबल जाएगा जब, तब मैं आपको दिखाती हूँ कि अब आगे क्या करना है। तो हम इनको पकने देते हैं, अच्छे से बॉयल आने देते हैं। देखिए फ्रेंड्स, उबाल आ रहा है अच्छे से, बहुत अच्छा उबाल आ रहा है। तो हम गैस को कर देते हैं। फ्रेंड देखिए, अब मैं डाल देती हूँ इसमें हल्दी। अब इसको पकाते हैं अच्छे से। देखिए कलर एकदम चेंज हो गया है, कलर। हल्दी को पका के देना वैसे भी बहुत अच्छा होता है। पानी में भी हल्दी पका के हम बच्चों को दे सकते हैं। अगर ज्यादा खांसी हो रही है, धसका उठ रहा है बहुत ज्यादा, तो वो भी बच्चों के लिए बहुत अच्छा होता है। लेकिन ये तो आप बहुत अच्छा, सर्दी जुकाम खांसी कुछ भी हो जाए बच्चों को आप ये दे देना। छोटे बच्चों के लिए ये आप इसको 3 से 4 चम्मच दे सकती हैं, और बड़ों के लिए ये आधा कप या आधी कटोरी 1 चम्मच शहद मिला के, और छोटे बच्चों के लिए 3 से 4 चम्मच और आधा चम्मच शहद, 1 चुटकी नमक डाल के आप इसको दे दें। देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा कलर आया इसका। और मैं इसको अक्सर बनाती हूँ अपने बच्चों के लिए, जब भी उन्हें खांसी और जुकाम हो जाता है, और अब फिर बच्चों को ऐसी परेशानी हो रही, तो मैं इसको काफी मात्रा में बना के रख लेती हूँ, और इसको आधी आधी कटोरी बच्चों को देती रहती हूँ। तो ये बहुत ज्यादा असर करता है दोस्तों। तो फ्रेंड्स देख लेते हैं कितना पानी रह गया है। देखिए फ्रेंड्स, काफी पक गया है ये, 15 से 20 मिनट इसे हो गए हैं पकते पकते। तो अब हम इसे छान लेते हैं, गैस कर देते हैं ऑफ। और अब देखिए फ्रेंड्स, इसे छान लेते हैं, और ये पूरा 1 कप, इसको अच्छे से हम निचोड़ लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये बनके तैयार हो गया हमारा। बहुत ही अच्छी रेमेडी है ये। अब इसको देना कैसे है मैं आपको बता देती हूँ अच्छे से। आप चाहें, गरम है अभी बहुत ज्यादा ये, मैं अपने बच्चों को दूंगी ये, क्योंकि मुझे उनको बहुत ज्यादा खांसी हो रही है। तो आधा कप के करीब दोनों बच्चों को दूंगी, आधा कप। ये हम सर्दी में वैसे भी इसको बना के पी सकते हैं, अपने बच्चों को दे सकते हैं, अगर उन्हें ठंड ना लगी हो तब भी, क्योंकि ये बचाएगा उन्हें ठंड, सर्दी और गर्मी से। हम अगर ठंड ना लगी हो तब भी हम बच्चों को इसे दे सकते हैं, क्योंकि ये हमें सर्दी से बचाता है। तो अब बताती हूँ मैं इसमें शहद डालना। अब इसमें 1 चम्मच शहद डालना है, गरम में ही। एक चम्मच इसमें, इसको मिला देना अच्छे से।
दोनों को अच्छे से मिला दें। और इसमें नमक डालना है दोस्तों, नमक पे थोड़ा नमक डालना है दोस्तों। देखिए इसमें नमक डालना है थोड़ा थोड़ा, सांदा नमक ही यूज करें आप, क्योंकि सांदा नमक बहुत अच्छा होता है हेल्थ के लिए हमारी, और ये सारी चीजें हमारी सेहत के लिए बहुत लाभकारी होती हैं। तो अब मैं गरम गरम ही ये बच्चों को पिलाना है, तो प्लीज आप भी बनाइए। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा काढ़ा है बच्चों के लिए, सर्दी जुकाम तुरंत छूमंतर हो जाएगा। और ये वीडियो आपको कैसी लगी मेरा बताइए, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।